मज़े की बात यह रही, किसी लाल जी दूध कीड़ा के दाव में जो विभूषण लगाते हैं वही हार जाते हैं। उनकी हार से श्री प्रिया पक्ष को चौगनी चौप बढ़ती जाती है। देखते देखते श्री ब्याही लाल अपना मुक्ता हार हार गए। तब ताव तेस में आकर उन्होंने कट से किंकड़ी उतार कर दाव में लगा दी और उसे भी हार गए। अधिक क्या कहें, पीताम्बर, उपरैना और बंसी भी हार गए। तब तो सुकुमारी प्यारी सी राधा खिलखिलाकर हंस पड़ी। उस समय उनकी छवि दर्शनीय बन गई। श्री लाल जी इस उन्मुक्त हास्यमयी छवि रास का दर्शन करके स्वयं छक गए और छकन के भर जाने के कारण अपनी गोट सार का चलना ही भूल गए। छवि निधि किशोरी की अद्भुत छवि निहार कर प्रियतम के नयन एकटक उस रूप रास पर अटक गए। फलतः पासे में अंक कुछ पड़ता और वे सार गोट की चाल कुछ और ही चलते। संभ्रम में आकर क्षय कहकर पासे फेंकते और अंकों का ध्यान नहीं रहता। श्री ध्रुवदास जी कहते हैं कि प्रेम खेल के समक्ष विश्व के समग्र खेल फीके लगते हैं। प्रेम के स्वाद सुख का वर्णन कैसे किया जाए, जिसकी समता में कुछ भी नहीं है। भूषण और वस्त्रों के हारने की तो बात ही क्या है, जहाँ प्रेमी अपने प्रेमास्पद के लिए प्राणों को भी हार चुका होता है, स्वयं बलिहार हो जाता है। अस्तु दोनों नवल कुबर परस्पर गलबहियाँ दिए अब वृंदावन की अत्यंत संकीर्ण गलियों में एक मेघ से हुए लिपटे चिपटे विचरण करते हैं। उस समय उनके अति सुंदर चरण आभूषणों की झनकार होती है, ये सुनकर कानों को अपार सुख मिलता है। विचरण करते समय युगल किशोर अपने कर कमलों में लिए हुए लीला कमलों को बड़े ही मनोरम प्रकार से घुमाते हैं और बीच बीच में मधुर सरस और कलगान भी करते हैं। प्रेम और श्रृंगार की युगल मूर्त गौर श्याम प्रिया प्रियतम वस्तुतः एक प्राण और दो देह हैं। वे आनंद धाम श्री वृंदावन में अनुपम रीत से विविध क्रीड़ा विलास करते हैं। वृंदावन के सुरम्य द्रुमों में कोमल कोमल लताएं लिपटी हुई हैं, जहाँ सुंदर और सुखद मृगी समूह क्रीड़ा करता फिरता है। उन मृगियों के कंठ देश में मोतियों की दौड़ली कंठी धाड़ के धाड़ है, जिनमें बीच बीच में मण पिरोए हुए हैं। वे हिरणियाँ वृंदावन के सघन बच्चों की छाया में कल्लोल करती रहती हैं एवं अतिशय आनंदपूर्वक श्रीवन में विचरण करती रहती हैं। नवल विपिन में सुमन सुरंगा, निर्गत फिरें दो एक संगा। मान सरोवर जब वहीं आए, नाचत मोर देखे मुसिकाए। ठाड़े भय सरोवर तटई, कोकिल कीर मधुर सुर रटई। अरुण असित सित अम्बुज सोहे, चलत मराल मंद गति मोहे। नववन नवमोहन बने नवराधा वरनार, नवर वसंतता निरत रहे। नवल पूप नवडार, रसिक मधुकर लपटाई। करत गुंजयति चारु रागु सौरव मन माही। सुनत ध्रुवन रुचि होई रहत भूलत आनंद मन। परम रसिक जुग चंद सदा विहरत मोहन वन। बसंत क्रीड़ा खेलत पागत रस सागर, नव राधयर मोहन नागर। ताल मृदंग मधुर धुनि बाजै, सखियन वृंद मायु दूराज। चंदन बंदन और अबीरा, सुरंगित भय दुहिन के चीरा। एक ढप एक बीन बजावे, एक गुलाल सुरंग उड़ावे। निरतत फिरत किशोर किशोरी, मधुर वचन कहो होरी। यों ज्यों दो तारी पट गए, अति सुदेश पहुँची कर लट गए। ये शोभा मन ही तो जाने, बल बल दे दास निज प्राण। एक प्राण द्वय देह नवल, रसिक अर रसकनी। अति आसक्त स्नेह, रंगे परस्पर प्रेम रग। कन्ही रिडोल
कंचन रुचि डोरा बन्यो मणिमय जड़ति मनोहर ठन्यो झूलत रसिक राधिका मोहन निरख नैन भावत तिन जोहन भूषण रुति अंगन रवकाई नील पीत अंचल फहराई सखियन नैनन निमेष भुलाए निरकत रूप अम्ब भरियाए सहजिंदु दंपति वदन सखियन नैन चकोर निरक रूप कटक रहे बंधे प्रेम दृढ़ डोर तिनको रूप कहते नहीं आवे जो देखे तन सुध बिसरावे परे प्रेम के फंद मझारी सर्वस प्राण रहे ताहारी जिसे ताहे न और सुहाई बिनु देखे ही अकुलाई हे रस जो मन बच के गावे निश्चय सो सहचर पद पावे इन्हीं नैन सब सुख देखे इन्हीं नैनन सब सुख देखे जन्म सफल अपनो कर लेखे नववो मोहन श्री राधा प्यारी ध्रुव रहित ध्रुव निरख जाए बलिहारी उच्चन दंपति वारिद रूप के उठते तरंग जो मैन द्रगस्त नेत्रपति पान करत दिन रैन आज बनी अति सुंदर जोरी प्रिय मोहन राधा गोरी नवल कुंवर नटवर बपुकीने शीश मुकट अंजन द्रगदीने नासा जल अधिक छल पाई मुस्कन परसते सुंदरताई प्रिया सुभग कांच निकट सोहे कंजल कज्जल नैन रेख मन मोहे वे सरस बंद गत डोले ईशद हसन सरस मृदु भोले बोले वदन कमल छवि कहे न जाई सखियन ललित गृहल भाई नील पीत तट तरल सुहाई भूषण झलक पर वर्ण नहीं जाई दंपत रूप अनुपयते भूषण दमकत अंग तरल झलक प्रतिबिंबयत निरख होत द्रपंग सुभगयत सुंदरताई सहज माधुरी अंग चितये छिन्पल घनलाई पानी पर सफेरत कमल राजत परम स्वरूप मंद हाथ चित मन चपल मोहन दंपद रूप सरदरास नृत्य पावन सुभग कालिंदी तीरा कंचन रास खचित मन हीरा कनय कंजित मध्य विराजे शोभा निरय कोटिर विलाजे चौदिस फूल रही फुलवारी तेसी सरदने उजियारी आनंद को घन वन में वर्ष खग पग सब सखियन मन हर्ष प्रिया प्रियतम युगल इन मृगियों का एवं सुरभित पुष्पों का अवलोकन करते हुए नवल वृंदावन में विचरण करते आनंद अनुभव करते हैं। जब विचरण करते हुए मान सरोवर आए तो नृत्य करते हुए मयूरों को देखकर बड़े हर्षित हुए मुस्कुराने लगे। जिस मान सरोवर तट पर कोकिला सुख आदि पक्षी अपनी मधुर मधुर बोली बोल रहे हैं तो श्रवणीय तट पर युगल खड़े हो गए। सरोवर में श्वेत नील एवं लाल रंग के अनेक कमल विकसित हो रहे हैं जिनके मंद मंथर गतिशील मराल हंस कीड़ा कर रहे हैं जिनमें जो युगल के मन को मोहित कर रहे हैं। श्री वृंदावन नित्य नवीन वन है ऐसे ही जहाँ नव नव रूप लावण्य धाम मोहन श्री लाल जी और समस्त विश्व सुंदरियों की श्रोमणी श्री राधा नागरी हैं। जिस वृंदावन में सदा नव निसर्गमय वनराज हैं नव वसंत हैं नित नए पुष्प हैं एवं नित नई तरु शाखाएँ शोभित हैं। जहाँ रसिक भ्रमरों का समूह मुक्त भाव से संलिष्ट है मधुकर पुष्प मधुर मधुर गुंजार करता हुआ विथकित हो रहा है। जिसके मन में श्री वृंदावन के दिव्य पुष्पों का सौरभ सुगंध का अनिवार्य राग भरा है। दर्शन तो दूर जिस वृंदावन का अमल यश श्रवण करते ही प्राण मात्र के मन में तत्संबंधी रुचि उत्पन्न हो जाती है और अंतर मन में आनंद का कमल विकसित हो जाता है। ऐसे मोहन श्री वृंदावन में परम रस युगल चंद श्री राधा वल्लभ लाल सदा सदा विहार करते रहते हैं। ऐसे मनोरम वृंदावन में रस सागर नवल राधिका और नागर चतुर मोहन युगल आज फाक खेल रहे हैं। समस्त सगी समूह के मध्य ये दोनों प्रिया प्रियतम शोभित हैं और ताल मृदंग आदि बाजे मधुर ध्वनि से बज रहे हैं। चंदन वंदन और अबीर के छिड़काव से युगल के वस्त्र रंग रंजित हो गए हैं।
कोई सखी ढप बजाती है, कोई बीड़ा बजाती है, और कोई एक लाल लाल गुलाल उड़ाती है। इनके बीच में युगल किशोर हो होरी के मधुर शब्द बोलते हुए नृत्य कर रहे हैं। जब युगल दंपति अपने हाथों की ताली पटकते हैं तब उनकी कलाइयों की पहुँचियाँ रेशमी झुमके बड़ी ही सुंदर छब से लटकती शोभा देती हैं। युगल की बसंत केल की यह शोभा तो केवल सखियों का भाग्यशाली मन ही जानता है। वे सखियाँ बारंबार बलिहार जाती हुई युगल छप पर अपने प्राण न्यौछावर करती हैं। सखियों का सर्वस्व युगल रसिक अतिशय प्रेमासक्त प्रेम रंग में रंगे हुए एक प्राण दो देह लीला विलासी रस तत्व हैं। मणिगढ़ जड़ित स्वर्ण निर्मित हिडोला बड़ा ही रुचिर और मनोहर सुसज्जित हुआ, जिस पर श्री राधा मोहन झूलने लगे। उनकी झूलन सखियों को बड़ी भाई इसे देखकर देखते रहना ही प्रिय लगा। झूलते हुए नव दंपति की अंग कांति भूषणों की चमक और नील पीत वस्त्रांचलों की फहरानी एक से एक विलक्षण थी। सखियां तो पलके गिराना भूल कर अपलक नेत्रों से युगल छवि को देखती रह गईं। प्रेमा वेग से उनके नेत्रों से जल बरसने लगा। दंपति के श्रीमुख सहज चंद्र हैं और सखियों के नेत्र चकोर हैं, जो एकटक रूप का अवलोकन प्रेम कर की डोर से बंधे हुए करते रहते हैं। युगल का ऐसा विलक्षण सौंदर्य रूप वाणी द्वारा वर्णित नहीं किया जा सकता। जो वो भी कोई उस रूप को देखता है अपनी सारी सुध बुध भूल जाता है। वह प्रेम के फंदे में फंसकर तन मन तथा प्राण क्या सर्वस्व ही दंपति पर न्यौछावर कर देता है। फिर तो उसे दिन रात उस रूप रास दर्शन के सिवाय अन्य कुछ सुहाता ही नहीं है। रूप माधुरी दर्शन के लिए उसके प्राण छटपटाते रहते हैं। जो कोई अन्य भाग्यशाली इस दंपति प्रेम विहार का मनसा वाचा भावपूर्वक गान करेगा, वह निश्चित ही युगल किशोर के सहचरी का पदाधिकार प्राप्त करेगा और अपने इन्हीं चर्म चक्षुओं से नित्य विहार के समस्त सुखों का दर्शन कर सकेगा एवं अपने जीवन तथा जन्म की सफलता प्राप्त करेगा। ऐसे कृपामय रूप लावण्य धाम नव मोहन श्री राधा प्रिया का दर्शन करके मैं हित ध्रुवदास बलिहारी जाता हूँ। बलिहारी जाने योग्य रूप रास का वर्णन करते हुए श्रीध्वज जी पुनः कहते हैं कि दंपत रूप के समुद्र हैं, जिनके काम रूपी प्रेम की तरंगें उठती रहती हैं। सखियों के अगस्त्यमुन रूपी नेत्र दिन रात रूप जल का पान करते हुए भी कभी तृप्त नहीं होते। श्री राधा मोहन गौर श्याम की अति सुंदर जोड़ी आज तो अधिकाधिक सुहावनी बनी है, क्षयमान है। नवल कुंवर ने सिर पर मुकुट और नेत्रों में अंजन धारण करके नट वर बप धारण किया है। उनकी नासिका में नासा मुक्ता आज अधिक छवि दे रहा है और मंद मुस्कान तो मानो सुंदरता की वर्षा कर रही है। इधर श्री प्रिया जी ने कूट में काछनी धारण कर रखी है। उनके नेत्रों की कज्जल रेखा तो सभी का मन मोहित कर रही है। नासिका के बेसर का सुभग छवि के साथ कंपन, श्रीमुख का मंद मधुर सरस ईषत अल्प एवं मृदु हास्य मधुर स्वर लहरी बोलन युक्त बदन कमल की छवि कुछ कहते नहीं बनती। जहाँ सखियों के नेत्र रूपी भ्रमर मुग्ध हो रहे हैं। युगल के नील पीत पट्टों की तरल फहरान भूषणों की झलक एक से एक बढ़कर है, जो वर्णन नहीं आती। दंपति के अति अनुपम रूप के साथ श्री अंगों की झलक, भूषणों की चमक और उस पर प्रतिबिंबित छवि की लहराती हुई झलक को देखकर नेत्र गति पंग हो जाती है। युगल के अंगों का सौष्ठव अतिशय सौंदर्य एवं सहज माधुर्य का दर्शन करके पलकें अपनी गत भूल जाती हैं।
जब युगल किशोर अपने कर कमलों में कमल पुष्प को लेकर सरसगत से फिराते हुए मंद मधुर हास्य पूर्व चपल चितवन से निहारते हैं, तब दंपत का रूप विलक्षण मोहक बन जाता है। पवित्र एवं सुंदर कालिंदी श्री यमुना के तट मणिमाणिक्यों से खचित हैं, जहाँ दिव्य स्वर्ण भूमि के मध्य में एक कनक कमल शोभित है, जिसकी शोभा को नृक कर कोट कोट सूर्य लज्जित हो जाते हैं। श्री वृंदावन में चारों ओर अत्यंत सुंदर फुलवारी फूल रही है। वैसी ही चंद्रिकामयी शरद की उज्जवल रात्र है। मानो श्री वृंदावन में दिव्य प्रकृति का आनंद रूपी घन बरस रहा है, जो वहाँ के खग मृग और समस्त सहचरियों के मन को हर्षित कर रहा है। सहज चंदन सहज ही सहज वृंदावन रास, सहज पवन सुख सहज ही दंपत सहज विलास। खेलन रास तहाँ दो नागर, निपुण सुधंग कला रस सागर। विविध वाद्य निज सहचर साज, एक ताल मधुर धुनि बाज। एक बीन लिय एक उपंगा, एक बीन लिय एक उपंगा। एक ताल लिय मधुर मृदंगा, अतिकुल मधुर दो लिगावे। हस्तक मेद अनेक दिखावे, घटत शब्द थे बोले। नासा बिच विसर यति डोले, लटकत अंग सुभग यति सोहे। बंक विलोकन मन को मोहे, है शोभा निज सखी निहारे। प्रेम विवश प्राणन को बारे, जेति के अंग सुधंग के रुअ संगीत प्रमाण। और विद नृतक नवल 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 सुरगान। अलग लाग जय ले परस, अलग लाग जय ले परस पर। अधिक चौप सो दो सुघरवर, निपट विकट गत लेत प्यारी। निरगत रहे लजाई बिहारी, करहें जतन वह लाग न आवे। त्यों त्यों हंसी हंस प्रिया बतावे, अति आनंद भरे मन माही। कमल दलन पर नर्तक कराही, निर्तन श्रीमति भय अति भारी। नव किशोर नवला सुकुवारी। श्री वृंदावन की चंद्रिकामयी रात्र सहज स्वाभाविक है, कृत्रिमता से रहित है। वहाँ का चंद्रमा सहज प्रकाशमय है और सहज है। वहाँ का रस रास, जिसमें सहज त्रिविध पवन प्रवाहित है, और उस पवन से प्राप्त स्पर्श सुख भी स्वाभाविक है एवं अत्यंत सहज है। एवं नवल दंपति का एकांतिक रस विलास भी सहज है। नृत्य रूपी रस समुद्र की विविध कलाओं में पर विदग्ध युगल नागर इस वृंदावन में रास क्रीड़ा परायण हैं। युगल की निकटवर्ती सहचरियाँ विविध वाद्य लिए हुए विलित स्वर में मधुर ध्वनि से संगीत वादन कर रही हैं। एक सखी बीड़ा लिए हुए है, दूसरी उपंग और तीसरी मधुर ताल वाद्य मृदंग बजा रही है।